Hello everyone, myself Stesh Kalda, welcomes all of you in my channel Ultimate Science by Stesh Kalda. And today we are doing chapter 1, Basic Concept in Chemistry of Class Plus 1. In my previous lecture, I have discussed about fundamental units, SI units, derived units. And now in this video, I will cover the topics. One is conversion of units. Second, examples of conversion of units, some numerical problems, and the next one is conversion of any number into scientific notation. So let's start our topic. So our first topic is conversion of units. Whenever we say conversion of units, it means we have to convert one unit of any physical quantity into another unit. For example, in a question, if acceleration is equal to 72 meter per second square, and if we have to convert this value into kilometer per hour square, then we have to convert the unit. So, what do we have to do? Acceleration ki value di hai 72 meter per second square. हमें यदि इसे किलोमीटर पर आवर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो हमें यहां पर कुछ कन्वर्जन फैक्टर याद होने चाहिए. इफ यू नो सम कन्वर्जन फैक्टर्स देन वी कैन कन्वर्ट वन यूनिट इनटू अनदर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल बिफोर कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स वी शुड लर्न सम कन्वर्जन फैक्टर्स. सो देयर आर सम कन्वर्जन फैक्टर्स बेस्ड अपॉन द फिजिकल क्वांटिटीज. There are conversion factors of some physical quantities. The first one is length. Length ले लिए, distance ले लिए, displacement ले लिए, सभी जो भी ले हम, तो ये सभी उनके conversion factor हैं. सबसे पहले, we know 1 kilometer is equal to 1000 meter. In same way, 1 meter is equal to 100 centimeter. 1 centimeter is equal to 10 millimeter. These are common conversion units. कि 1 kilometer में 1000 meter होते हैं, 1 meter में 100 centimeter, 1 centimeter में 10 millimeter. अब उसके अलावा 1 degree. जब a के बाद ये degree sign है, this is called angstrom. Then 1 angstrom is equal to 10^-10 meter. ऐसे ही same 1 nm. nm क्या है? Nanometer. आपने इसे 9th क्लास में भी पढ़ा है सेल्स वाले चैप्टर में, या हम 10th में पढ़ा है एटॉमिक रेडियस वाले चैप्टर में परमाणु त्रिज्या वाले में. तो 1 नैनोमीटर के इसके इक्विवेलेंट है 10^-9 meter. इन सेम वे 1 pm. pm क्या है? पिकोमीटर. 1 पिकोमीटर जो है इट इज इक्वल टू 10^-12 meter. So these are some conversion factors of length. One additional factor. We know in our country, the distance is measured in kilometer, but in foreign countries, it is measured in miles. Mile bolde ya meal bolde. So 1 mile vastav mein kiske equivalent hai? It is equal to hamare paas 1.6093 kilometer. Itni kilometer ke equivalent hai. Aur yadi meter mein convert kare, तो इस वैल्यू को हमें क्या करना है? 1000 से मल्टीप्लाई, तो आंसर क्या आएगा? 1609.3 meter. तो याद रखिएगा कि 1 किलोमीटर जो है दैट इज 1000 meter, वाइल 1 mile इज इक्वल टू 1609.3 meter. सो दीज इसके अलावा एक और भी है 1 inch. हम जानते हैं स्केल जो यूज करते हैं उसके एक साइड में इंचेस होते हैं, एक साइड में सेंटीमीटर होते हैं. नॉर्मली रफ यूज में करें तो 1 inch की इक्विवेलेंट होता है. हम नॉर्मली बोलते हैं इसे 2.5 सेंटीमीटर, बट रियलिटी में एग्जैक्ट वैल्यू क्या है? 1 inch इक्वल टू 2.54 सेंटीमीटर. तो यह है हमारे पास, दीज आर सम कन्वर्जन फैक्टर्स ऑफ लेंथ. नेक्स्ट है हमारे पास कन्वर्जन फैक्टर ऑफ मास. अब मास के कन्वर्जन फैक्टर, ये सभी हमें लर्न होने चाहिए. We know 1 kilogram is equal to 1000 gram. Same way, say 1 gram, jo hai, it is equal to 1000
मिलीग्राम, उसके अलावा 1 AMU, वी नो AMU द फुल फॉर्म ऑफ AMU इज एटॉमिक मास यूनिट, जिसे हम परमाणु द्रव्यमान इकाई भी बोलते हैं। इसके वाले फिट्स हैं 1.67 × 10⁻²⁷ किलोग्राम। तो 1 AMU हमारे पास कितना है, 1.67 × 10⁻²⁷ किलोग्राम, और ये ग्राम में कन्वर्ट करूं तो ये क्या है, 1.67 × 10⁻²⁴ ग्राम, क्योंकि 1 किलोग्राम में क्या है 1000 ग्राम है, तो ऊपर वाली वैल्यू को जब हम 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर ये आएगा। अब इसके अलावा आपने सुना था LB, आपने जब फंडामेंटल यूनिट्स करे उससे पहले मैंने MKS सिस्टम, CGS सिस्टम एंड FPS सिस्टम बताया था। तो मैंने बताया था FPS सिस्टम में लेंथ का यूनिट फुट है, मास का यूनिट पाउंड है, और उसके अलावा टाइम का यूनिट सेकंड। तो LB क्या था, दिस इज द सिंबल ऑफ पाउंड, तो 1 pound जो है इट इज इक्वल टू 453.6 ग्राम। हम जो हमारे घरों में कभी भी कोई पार्टीज होती है तो उन पार्टीज में हम केक ऑर्डर करते हैं तो हम उसे बोलते हैं कि 2 pound का बना दे, 3 pound का बना दे, तो वो होता क्या है, 1 pound जो है इट इज इक्वल टू 453.6 ग्राम, और यदि किलोग्राम में कन्वर्ट करूं तो 0.4536 किलोग्राम। तो अप्रोक्सीमेटली क्या है हमारे पास, 450 ग्राम के इक्वल, यानी कि कहें 1/2 kg के इक्वल अप्रोक्सीमेटली लेके चले। सो दीज आर कन्वर्जन फैक्टर्स ऑफ मास। नेक्स्ट इज टाइम, कन्वर्जन फैक्टर ऑफ टाइम, वी नो 1 hour इज इक्वल टू 60 minutes, 1 minute इज इक्वल टू 60 seconds। अब यदि मैं बात करता हूं 1 hour के अंदर मिनट्स कितने हैं, तो 1 hour में 60 minutes हैं और 1 minute में आगे 60 seconds हैं, तो 1 hour इज इक्वल टू 60 × 60, दैट इज 3600 seconds। सो दीज आर द कन्वर्जन फैक्टर्स ऑफ टाइम। नेक्स्ट इज टेम्परेचर। द टू मेन यूनिट्स ऑफ टेम्परेचर आर यूज, वन इज डिग्री सेल्सियस एंड सेकेंड वन इज डिग्री केल्विन, इसे हम सिंपली के भी बोलते हैं, केल्विन। व्हेनेवर द वैल्यू ऑफ एनी टेम्परेचर इज डिग्री इज इन डिग्री सेल्सियस एंड इफ वी हैव टू कन्वर्ट इट इनटू केल्विन, बाय चांस कभी भी हमें टेम्परेचर की वैल्यू सेल्सियस में हो उसे केल्विन में कन्वर्ट करना है, देन एड 273, तो उसमें जो सेल्सियस वाली वैल्यू है उसमें 273 एड कर दिया जाएगा। एंड इफ द वैल्यू इज इन केल्विन and we have to convert into degree Celsius, then in this case subtract 273। आप lower classes में 9th class में पढ़ते आए हैं इसे। Next step हमारे पास some conversion factors of volume। और normally हम volume को measure करते हैं liter में या milliliter में, लेकिन केवल liter या milliliter नहीं, इसके बहुत सारे conversion factor हैं, तो ध्यान रखिए। तो 1 liter is equal to 1000 ml milliliter और 1000 cm³ और 1 dm³, dm³ क्या है, डेसीमीटर क्यूब, और 10⁻³ m³। तो 1 liter इन सब चीजों के इक्वल है 1000 ml और 1000 cm³ और 1 dm³ और 10⁻³ m³। अब यहां पर हमने देखा कि 1000 ml या 1000 cm³ बोथ आर द सेम थिंग, इट मींस इससे क्लियर क्या होगा कि 1 ml इज इक्वल टू 1 cm³। सेम वे से 1 liter इज इक्वल टू 1 dm³, यानी कि दोनों एक ही चीज है, इसका 1 liter के इक्विवेलेंट है 1 dm³। तो 1 liter 1 dm³ के इक्विवेलेंट है और 1 milliliter 1 cm³ के इक्विवेलेंट है। नेक्स्ट इज कन्वर्जन फैक्टर्स ऑफ एनर्जी। We know normally energy is measured in terms of joule or kilojoule, but there are two additional units. One is calorie and second is kilocalorie. So क्या होता है, हम पास हम जानते हैं कि कोई food item खाते हैं तो उसमें लिखा भी आता है कि it will provide this calorie, it will provide this one calories. तो ये होता क्या है, calories या kilocalorie? तो first of all, 1 calorie, calorie CL को बोल रहे हैं, calorie, calorie भी बोल देते हैं, calorie.
तो 1 कैलरी जो है इट इज इक्वल टू 4.184 जूल और यदि राउंड ऑफ करें दिस इज 4.2 जूल। इसी तरह से 1 किलो कैलरी वो कितना है 4.184 किलो जूल और यदि हम इसे राउंड ऑफ करें तो हमारे पास यही सेम है तो 4.2 किलो जूल बोल देते हैं। अब यदि हमारे पास आता है 1 किलो कैलरी में जूल तो हम जानते हैं 1 किलो कैलरी इक्वल टू 4.184 किलो जूल और हम जानते हैं 1 किलो जूल में 1000 जूल तो यदि हम इसे 1000 से मल्टीप्लाई करें 4.184 को तो एग्जैक्ट वैल्यू होगी 4184 जूल और हम इसे लेके क्या चलते हैं 4200 जूल। सो दिस इज 1 किलो कैलरी 1 कैलरी ये सब चीजें हैं हमारे पास। तो ध्यान रखिएगा यहां से एक चीज और निकल के आई कि 1 किलो जूल जो है इट इज इक्वल टू 1000 जूल। सो दीज आर सम कन्वर्जन फैक्टर्स ऑफ एनर्जी 1 कैलरी इज इक्वल टू 4.184 जूल और दिस इज अ कॉमनली से 4.2 जूल ले दिया 1 किलो कैलरी में 4.184 किलो जूल 4.2 किलो जूल 1 किलो कैलरी में इतने 4.184 किलो जूल ठीक है और जूल में कन्वर्ट करें तो 1000 से मल्टीप्लाई किया है 4184 जूल ये एग्जैक्ट वैल्यू है और 4200 नॉर्मली लेते हैं तो 1 किलो जूल किसके इक्विवेलेंट है 1000 जूल। सो दीज आर कन्वर्जन फैक्टर्स ऑफ एनर्जी। लास्ट इज कन्वर्जन फैक्टर ऑफ प्रेशर। नॉर्मली द प्रेशर इज मेजर्ड इन टू यूनिट्स वन इज एटमोस्फियर सेकेंड इज बार बट देर आर सम अदर यूनिट्स ऑफ प्रेशर। अब कौन सी यूनिट है तो ध्यान रखिएगा 1 atm atm क्या है दैट इज एटमोस्फियर एटमोस्फियर में स्मॉल आएगा सो 1 atmosphere इज इक्वल टू 1.013 बार इतने बार के बराबर है उसके अलावा 101325 पास्कल प्रेशर का एक और यूनिट है पास्कल उसके इक्विवेलेंट है। अब हम जानते हैं नियर द सी लेवल बैरोमीटर्स आर यूज फॉर मेजरिंग द प्रेशर। सी लेवल के पास बैरोमीटर यूज करते हैं प्रेशर मेजर करने के लिए और बैरोमीटर में क्या है मरकरी भरा है और हमें मरकरी की हाइट देखनी होती है। इफ द हाइट ऑफ मरकरी इज 76 सेंटीमीटर तो इफ 76 सेंटीमीटर मरकरी देन द प्रेशर इज 1 atmosphere और अभी आपने पढ़ा 1 सेंटीमीटर यहां देख सकते हैं हम जो हमने 1 सेंटीमीटर के इक्विवेलेंट है 10 मिलीमीटर में तो यदि हम उस सेंटीमीटर से वाली वैल्यू को मिलीमीटर में कन्वर्ट करें तो 10 से मल्टीप्लाई तो क्या होगा। अब आपने देखा यहां पर 76 सेंटीमीटर है अब यदि हम इसे 10 से मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा 760 मिलीमीटर मरकरी। इट मींस यदि बैरोमीटर में मरकरी का प्रेशर 760 मिलीमीटर है देन इट इज ऑल्सो रिप्रेजेंटिंग 1 atmosphere प्रेशर। और एक और यूनिट है मिलीमीटर या टो TOR तो 760 TOR मरकरी TOR। So these all are the conversion factors of pressure. So, and these all are the conversion factors of 7 physical quantities. You can just revise again. First is conversion factor of length. Next, conversion factor of mass. Conversion factor of time. Conversion factor of temperature. Conversion factor of volume. कन्वर्जन फैक्टर ऑफ एनर्जी एंड लास्ट वन इज द कन्वर्जन फैक्टर ऑफ प्रेशर। यू ऑल हैव टू लर्न दीज कन्वर्जन फैक्टर्स बिकॉज दीज कन्वर्जन फैक्टर्स आर हेल्पफुल इन द कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स even in physics, chemistry, mathematics, and even in the engineering also.
तो ये सभी जहां बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इन सभी कन्वर्जन फैक्टर को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा. नाउ वी आर प्रैक्टिसिंग सम न्यूमेरिकल्स रिलेटेड टू द कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स. सो सम एग्जांपल्स ऑफ कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स. I am explaining the three examples. Suppose we have to convert 72 meter per second square into kilometer per hour square. Suppose we are having the acceleration value 72 meter per second square, aur hamare question ki need hai ki their unit should be kilometer per hour square. Then how we will convert this value into this one value? यानी कि 72 meter per second square को हम किलोमीटर पर आवर्स के में कैसे कन्वर्ट करेंगे. बहुत ही इजी मेथड, ध्यान से समझिएगा. सबसे पहले हम लिखेंगे, जैसे हमने लिखा 72 मीटर पर सेकंड स्क्वायर. हम जानते हैं दिस इज द वैल्यू ऑफ एनी फिजिकल क्वांटिटी, एंड द वैल्यू ऑफ एनी फिजिकल क्वांटिटी जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया भी था, इट इज मेड अप ऑफ टू पार्ट्स, वन इज न्यूमेरिकल पार्ट, सेकंड पार्ट इज यूनिट. तो इसमें 72 जो है दिस इज द न्यूमेरिकल पार्ट and meter per second square this is the unit. So first of all we will write down the numerical part 72 separately. We will give a multiply ka sign aur ek oblique ka sign. Ab unit part yahan aana hai, upar hai niche, yahan satta hai, wo dekhenge kahan hai. Ab hum ye dekhenge ki hamare paas unit ke andar jinki power positive hai, jin units ke power positive hai wo is oblique sign ke upar aayenge, और जिनकी पावर नेगेटिव है वो नीचे जाएंगे. और जितनी पावर है इट विल कम दैट नंबर ऑफ टाइम्स. यदि पावर टू है देन इट विल कम टू टाइम्स, थ्री है तो थ्री टाइम्स, वन है तो सिंगल टाइम. अब आप देखेंगे वी विल से मीटर की पावर वन है, द पावर ऑफ मीटर इज वन, सो वन टाइम पॉजिटिव पावर है तो ये ऊपर आ गया और वन टाइम आया. अब सेकेंड की पावर क्या है, माइनस टू, तो माइनस पावर ही ये जाएगा नीचे, नीचे जाने पर क्या बन जाएगा, प्लस टू. तो जिसकी पावर नेगेटिव है वो नीचे जाना है, सेकंड पावर प्लस टू बन गया. अब प्लस टू बनने पर जितनी पावर है उतनी बार वो अक्षर, तो मैंने सेकंड सेकंड टू टाइम लिख दिया. अब हमें इनके साथ वन लगा देना है हर एक के साथ, और बीच में मल्टीप्लाई का साइन. ये चीज दोबारा बता रहा हूं, फर्स्ट ऑफ ऑल न्यूमेरिकल पार्ट 72 एज इट इज, मल्टीप्लाई का साइन, फिर एक ऑब्लिक का साइन जिसे हम बटा का साइन ही बोलते हैं. जिन यूनिट्स की पावर पॉजिटिव है वो ऊपर आएंगे, जिन यूनिट्स की पावर नेगेटिव है वो नीचे जाएंगे, और जो यूनिट की पावर जितनी है उतनी बार वो अक्षर लिखना है और हर के साथ वन लगा देना है. नाउ 72 एज इट इज. अब हम देखेंगे हमें करना क्या है. वी हैव टू कन्वर्ट मीटर इंटू किलोमीटर, दैट्स वाई वी हैव टू लर्न द कन्वर्जन फैक्टर. वी नो 1 kilometer is equal to 1000 meter, but in this question we have to convert meter into kilometer. तो यदि हम चलें तो यहां क्या होगा, ये 1000 उधर भेज दे तो 1000 क्या होगा, सॉरी 1 meter किसके लेंड आ जाएगा, 1/1000 kilometer. सो हम क्या लिखेंगे यहां पर, 72 into 1/1000 kilometer. ये हो गया हमारे पास. अब सेकेंड थी हमें क्या करना है, सेकेंड को किस में कन्वर्ट करना है, आवर में. वी नो वन आर इक्वल टू 3600 सेकेंड, बट यहां हमें सेकेंड को आवर में कन्वर्ट करना है, तो 1 second कितना होगा, ये 3600 दो से साइड जाके नीचे जाएगा, तो 1/3600 आर. तो 1 second इक्वल टू 1/3600 आर, तो ये यहां आएगा, तो दोनों जगह ये भी सेकंड है ये भी सेकंड, तो दोनों जगह सेम आएगा. तो हमारा आएगा क्या हमारे पास, 1/3600 आर इस सेकंड के लिए, और सेम वैसे इस सेकंड के लिए भी यही सेम 1/3600 आर. अब हम सोल्व करेंगे, इसमें जो भी न्यूमेरिकल पार्ट बचा है उसे सोल्व करेंगे. 72, ये 72 सबसे पहले एज इट इज इंटू 1/1000, यूनिट अभी छोड़ रहा हूं मैं, ये छोड़ दिया ये छोड़ दिया ये छोड़ दिया, इंटू
अब ये 1/1000 अपॉन 1/3600 था, तो ये कहां जाएगा 3600/1 × 3600/1। अब देखेंगे ऊपर क्या है किलोमीटर, नीचे क्या है आवर इंटू आवर, क्या है आवर स्क्वेयर, जब इसे ऊपर भेजेंगे तो क्या होगा आवर रेज पावर माइनस टू। नाउ वी विल सॉल्व दिस वैल्यू, जीरोस कैंसल, 2, 1। सो आवर आंसर इज 72 × 36 × 360 किलोमीटर पर आवर स्क्वेयर। So 72 meter per second square is equal to 72 × 36 × 360 kilometer per hour square. This is our first example. Just see again. First of all 72 as it is alag हमने दिखा, उसके बाद multiply sign और एक बटा का निशान, जिन यूनिट्स की पावर पॉजिटिव उसे ऊपर, जिन यूनिट की पावर नेगेटिव नीचे, और जितनी पावर है उतनी बार वर्क, और उसके बाद जस्ट वैल्यू। मीटर को किसमें कन्वर्ट करना है किलोमीटर में, तो 1 meter इज टू 1/1000 किलोमीटर, तो यहाँ मैंने 1 meter के 1/1000 किलोमीटर पर रखा। एंड सेकंड को कन्वर्ट करना आवर में, वी नो 1 hour इज टू 3600 सेकंड, तो 1 second इज टू 1/3600 आवर, तो इसे जितनी बार भी सेकंड है दोनों जहां पर रख किया है और सोल्व किया आंसर आ गया। सेकेंड क्वेश्चन, आई थिंक एवरीथिंग इज क्लियर। सेकेंड क्वेश्चन इज convert (2.16 kg/s²) × g/cm²। सेम पैटर्न चलेंगे हम, देखेंगे गिवन क्या है 2.16 kg/s²। फर्स्ट ऑफ ऑल न्यूमेरिकल वैल्यू एज इट इज 2.16 मल्टीप्लाई ऑब्लिक का साइन। अब जिन यूनिट्स की पावर पॉजिटिव है, किलोग्राम की पावर पॉजिटिव, मीटर की पावर पॉजिटिव, दे विल कम एज द न्यूमिनेटर पोजिशन। न्यूमिनेटर मीन्स ऊपर आएंगे किलोग्राम मीटर। अब सेकेंड रेशियो क्या है माइनस टू, ये नीचे जाएगा और नीचे जाने पर क्या हो जाएगा सेकेंड रेशियो प्लस टू, तो जितनी पावर उतनी बार अच्छा, तो सेकेंड सेकेंड हर एक के सामने वन लगा देंगे और बीच में मल्टीप्लाई के साइन। नाउ वी विल पुट द वैल्यूज 2.16 साइड इज। अब हम देखेंगे वी हैव टू कन्वर्ट किलोग्राम इनटू ग्राम, तो वी नो 1 kg इज इक्वल टू 1000 ग्राम, तो यहां जाएगा 1000 ग्राम। वी हैव टू राइट द यूनिट आल्सो, यूनिट जो लिखना है किलोग्राम की जगह ग्राम करें तो ग्राम लिखेंगे। ऐसे ही मीटर को किस में बदलना है सेंटीमीटर में, तो 1 meter इज इक्वल टू 100 cm। अब उसके बाद सेकेंड को किस में बदलना है मिनट में, सेकेंड को बदलना है मिनट में। अब हम जानते हैं वी नो 1 minute इक्वल टू 60 seconds, तो 1 second इक्वल टू क्या होगा 1/60 minute। अब ये भी है तो सेम यही चीज इसके साथ 1/60 minute। नाउ विल सॉल्व द आंसर 2.6 as it is into 1000 into 100, 1/60 का क्या बन जाएगा 60/1 × 60/1। अब यूनिट देखें ग्राम सेंटीमीटर, नीचे क्या है मिनट इंटू मिनट, क्या है मिनट स्क्वेयर, ऊपर जाके क्या जरा मिनट रेज पावर माइनस टू, जो कैंसिल होता है उसे हम कैंसिल कर देंगे। यहां 2.16 को रिमूव किया, जब डेसिमल रिमूव करते हैं 2.16 × 1000 एक कैंसिल, 2.16 × 10 × 100 × 60 × 60 g/cm²। सो दिस इज अनदर एग्जांपल। आवर नेक्स्ट टॉपिक इज कन्वर्जन ऑफ any given number into scientific notation. So first of all, what is scientific notation? Scientific notation है क्या हमारे पास? In lower classes,
You have studied about the value of one mole, value of speed of light. We know the value of one mole is 6.022 into 10 to the power 23. Our same way, say, velocity of light, iski value hai 3 into 10 to the power 8 meter per second. So, ye hum dekh rahe hain, ye hai values hamare paas one mole ki, ye hai velocity of light ki. Ab yadi hum in values ko observe kare, then in this case, we observe there is a multiply sign, 10, uske upar ek power hai. यहां 23 है, यहां 8 है. ये पावर पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, इवन जीरो. सो इफ ए नंबर इज रिटन इन सच ए वे, यदि एक नंबर को हमने इस ढंग से लिखा दैट इट हैज मल्टीप्लाई साइन 10 और 10 की पावर पॉजिटिव, नेगेटिव या जीरो कुछ भी आ जाए, देन दिस इज कॉल्ड साइंटिफिक नोटेशन. तो इसे हम बोलते हैं साइंटिफिक नोटेशन. अब आ जाती है हाउ ए गिवन नंबर इज कन्वर्टेड इनटू साइंटिफिक नोटेशन, कि गिवन नंबर को हम साइंटिफिक में कैसे कन्वर्ट करते हैं. सो वी नो इन मैथमेटिक्स देर आर टोटल 10 डिजिट्स, जैसे इंग्लिश में अल्फाबेट्स है 26 हैं, ऐसे मैथमेटिक्स में टोटल 10 डिजिट है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. अब में से इस जीरो को हम बोलते हैं दिस इज कॉल्ड जीरो डिजिट, क्योंकि है तो ये डिजिट है. और वन से लेके जो नाइन है इनको हम कलेक्टिवली बोलते हैं दे आर कॉल्ड नॉन जीरो डिजिट्स. तो एक है जीरो डिजिट और ये क्या है, नॉन जीरो डिजिट्स. अब कैसे हम किसी गिवन नंबर को साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करेंगे, आई एम शोइंग यू द थ्री एग्जांपल्स कन्वर्जन ऑफ एनी गिवन नंबर into scientific notation. Now I am showing you the three examples. The first one, the first example is 723.086. Second example is 0.00007086. And in third example, I am taking 7.2309. Suppose we are having the three numbers. First number 723.086. Second number 0.00007086 and 37.2309. हमें क्वेश्चन आ गया कन्वर्ट दीज नंबर्स इनटू साइंटिफिक नोटेशन, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल वी ऑब्जर्व द नंबर फ्रॉम द लेफ्ट साइड एंड वी विल फर्स्टली आइडेंटिफाई द फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट. हम नंबर को लेफ्ट साइड से देखेंगे और सबसे पहली नॉन जीरो डिजिट है उसे आइडेंटिफाई करेंगे वो कौन सी है. तो इस नंबर में 7, इसमें भी 7, इसमें भी 7, हम वो नॉन जीरो डिजिट यहां पे लिख लेंगे. उसके बाद हम डेसिमल का मार्क लगाएंगे और उस गिवन नंबर में उस नॉन जीरो डिजिट के बाद जितनी भी डिजिट थी राइट में, चाहे वो सारी जीरो हो चाहे वो नॉन जीरो डिजिट हो, वो सारे की सारी एज इट इज आएंगे. सो इट मींस द डिजिट्स कमिंग राइट इन द नंबर दे आर रिटन एज सच. अब यहां पर इस 7 के बाद कौन सा था, 23086, तो ये एज इट इज आ जाएगा. राइट वाली लिखनी है, लेफ्ट वाली नहीं लिखनी. अब इस 7 के बाद क्या था, 086. इस 7 के बाद क्या था, 2309. अब मल्टीप्लाई का साइन, साथ में हमें 10 लगा देना है. अब आप क्या देखेंगे, 10 की पावर क्या आएगी, बहुत इंपॉर्टेंट केस. हमें देखेंगे कि हमारे पास गिवन नंबर में डेसिमल इज एट विच पोजिशन. अब देखिए फर्स्ट नंबर है 723.086, इसमें आप देख रहे हैं डेसिमल कहां है, 3 के बाद है. आप देखिएगा 3 के बाद है, और जब हमने इसे साइंटिफिक में कन्वर्ट कर रहे हैं तो डेसिमल कहां आ चुका है, 7 के बाद. इट मींस आप यहां देखेंगे, यहां पे डेसिमल कहां आ चुका है, 7 के बाद. आप ये देखेंगे गिवन नंबर में डेसिमल की मूवमेंट कौन सी डायरेक्शन में हुई, लेफ्ट साइड या राइट साइड. आप देखिए डेसिमल लेफ्ट साइड मूव कर रहा है, इधर से 3, 3 से 2, 2 से 7, लेफ्ट साइड है. तो यदि लेफ्ट साइड मूवमेंट है तो 10 रेज़ पावर पॉजिटिव, राइट साइड मूवमेंट है तो 10 इज नेगेटिव.
जिसका मतलब 10 की पावर यहां क्या आएगी, पॉजिटिव पावर आएगी। अब बात आती है कि 10 की पावर आएगी क्या, ये तो पॉजिटिव नेगेटिव की बात होगी, अब आएगी क्या यहां पे वैल्यू। सो अब हम देखेंगे डेसिमल कितने स्टेप मूव किया। आप देखिएगा ये डेसिमल यहां पर इस समय 3 के पास है, 3 के बाद है। अब यदि डेसिमल यहां से यहां मूव करता है 2 के बाद आता है, इट मींस 1 स्टेप लेफ्ट गया तो 10 की ओर 1। यदि 7 के बाद आता है लेफ्ट साइड एक और स्टेप मूव कर गया तो 10 की ओर प्लस 2। तो आंसर क्या होगा, 10 की ओर प्लस 2। तो 7.23086 इंटू 10 की ओर 2, दिस इज द साइंटिफिक नोटेशन। अब नीचे वाला देखिए एग्जांपल, हम देखेंगे डेसिमल कहां मूव किया। पहले डेसिमल यहां था, अब ये इस 7 के बाद यहां आ चुका है, 7 के बाद। तो आप देखिएगा दिस इज राइट साइड, डेसिमल की मूवमेंट राइट साइड है तो 10 का माइनस। अब राइट स्टेप कितना आया है, आप देखेंगे यहां से डेसिमल चला, यदि इस 0 के बाद आता है तो 1 स्टेप, इसके बाद आता है 2 स्टेप, इसके बाद आता है 3 स्टेप, इसके बाद आता है 4 स्टेप, 7 के बाद आता है तो 5 स्टेप। अब देखिए 7 के बाद आया हुआ है, इट मींस इट हैज मूव्ड 5 स्टेप्स टुवर्ड्स राइट, तो राइट की तरफ है तो माइनस, और जितने स्टेप है उतनी पावर माइनस 5। नेक्स्ट एग्जांपल में देखें, अब अपने अच्छा एग्जाम्पल देखिएगा 7.2309, और आप देखिएगा डेसिमल जहां पहले था वो वहीं का वहीं है, 7 के बाद ही है। इट मींस डेसिमल ने कहीं मूव नहीं किया। जब डेसिमल लेफ्ट साइड मूव करेगा 10 के आर पॉजिटिव, राइट साइड मूव करेगा 10 के आर नेगेटिव, और यदि कहीं मूव नहीं करेगा तो 10 के आर 0। सो दिस इज द साइंटिफिक नोटेशन, एंड दिस इज ऑल अबाउट आवर टूडेज टॉपिक। फर्स्ट इज कन्वर्जन ऑफ यूनिट्स by using some conversion factors, and second is conversion of any given number into scientific notation. Hope you learned a lot from my video. If you like my video, then you can share, comment my video, and subscribe my channel Ultimate Science by Steve Kalda.